वो क्या है कि मेरी कार खराब हो गई है। क्या आप लोग मुझे पेट्रोल पंप तक लिफ्ट दे देंगे प्लीज? हम कभी अजनबियों को लिफ्ट नहीं देते, पर इस बार मैं अपने दिल की सुन लेता हूं। आ जाओ पार्टनर। तू वो है, तू वो है चिरकुट। मैं चिरकुट नहीं हूँ, तू चिरकुट भी और उल्लू भी है। तू ऐसा नहीं कर सकता। कर सकता हूँ। नहीं कर सकता, थप्पा लग गया। नहीं, डबल थप्पा, तू दोनों है। नहीं कर सकता, ट्रिपल थप्पा। मैं चिरकुट, तू हलकट, समझा ना? तू डबल थप्पा में ट्रिपल थप्पा नहीं कर सकता, ये गलत है। तू डबल में ट्रिपल थप्पा नहीं कर सकता। लॉय डबल में। अबे बस करो। हे, दुनिया की सबसे भद्दी आवाज सुनना चाहता है? दोस्तों, क्यों ना हम कुछ देर के लिए रेडियो पर गाने वगैरह सुन लेते हैं? रेडियो? रेडियो की क्या जरूरत है? तैयार है री? यारा हाँ झूम, हाँ झूम, हाँ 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 यारा झूम झूम, यारा झूम झूम, यारा दिल में मचाई तूने झूम झूम, यारा झूम झूम। एक बार फिर से यही गाते हैं, यारा झूम झूम, यारा झूम झूम, दिल में मचाई तूने झूम झूम, यारा झूम झूम। देख, कुछ और लोग लिफ्ट के लिए खड़े हैं। बिठा ले उनको भी। यारा यारा झूम झूम, झूम झूम, हाँ